अस्सलाम वालेकुम। तो सारे पे स्पेशल व्लॉग अपना ट्रैक्टर तो लकड़ का लोड थी ना खड़ा है। सब कमेंट च दसा है भैया लकड़ कितनी थी सी ते जड़ी जगह औखी है भाई अल्लाह बेहतरी करे सी निकली वैसे इतना चाड़ना सड़क के सामने तो मज़ीद जल लोड थी वैसे थोक दिखे सूँ सारे चैनल को सब्सक्राइब कर गिना है तो बेल आइकन को प्रेस कर गिना है हाल थे मज़ीद जले ट्रैक्टर लोड थी वंदे थोक इन परफॉर्मेंस दिखे सूँ गाल वीडियो नहीं करने यार हर गाल इधर समझ नहीं हां चलना मारो शिकायत आपने ले कर दी फाइनली जनाब ट्रैक्टर लोड थी कि असां कर दे पाए मज़ीद साको कमेंट च दसे सो कि कितना वजन है पिया मज़ीद तो सारे नारा सो ये सारा ठेकेदार है परवेज दुरानी पर बड़ा लाना